हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? इन टुडेज क्लास आई एम स्टार्टिंग द लेसन नंबर 15, दैट इज स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ. इट इज थ्री नंबर चैप्टर, दैट मीन्स थ्री मार्क्स क्वेश्चन विल आस्क इन दिस चैप्टर. ओके, वन क्वेश्चन फ्रॉम दिस चैप्टर आर एज पर द पैटर्न विल कम इन आवर एग्जाम. सो दैट इज इम्पोर्टेंट चैप्टर. ओके, it is something interesting chapter for you, because in this chapter we will discuss about the structure of earth, the properties and the various type of movements like the earthquake, tsunami, volcanoes, and then we will discuss about the weathering forces and then erosion forces like the water, air and glaciers. So this is a very interesting chapter for you. Okay, so let us start it. In this, firstly let me discuss some general information about the earth. The distance, as you know, that sun, earth is the planet of solar system in which the sun is the star, and the distance between the earth and sun is about 15 crore kilometer. It is about 15 crore kilometer, and this distance is called astronomical unit, AU. That is called astronomical unit, that is AU. This is a measurement distance. Simple language mein agar main bolu to jaise apan distance measure karte hain feet mein, meter mein, फिर बड़ी डिस्टेंस होती है तो किलोमीटर में, उससे बड़ी हो तो फिर हमारे पास प्रॉब्लम्स आने स्टार्ट हो जाती है. सो दिस इज वन ऑफ द यूनिट विच इज यूज टू मेजर द डिस्टेंस बिटवीन द सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स. 15 करोड़ किलोमीटर, दैट इज वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, बट दैट इज जस्ट ए थियोरिटिकल पोर्शन और it is historical also. Current time, the biggest unit in science we are using, that is light year. That is light year, the distance traveled by light in 1 year, that is known as light year. So in current situation we are using light year in as the biggest unit of distance. Okay, but that was a question in our book, so I am discussing here. Again, the distance between the earth and sun is about 15 crore kilometer. That is about 15 crore kilometer, that is astronomical unit. Earth is a planet of star called sun. आप सभी जानते हैं अर्थ जो है वो एक planet जिसका नाम एक star जिसका नाम sun है, उसका एक planet है. Earth is constantly in motion, continuously in motion. It is not a stationary object, it is continuously moving, and its motion are two type. One is rotation and second is revolve. First is spin. Earth spin on its axis. If we consider like this, it is spinning on its axis. And second, it is revolving around the sun. So it is spinning or rotation on the axis as well as it revolving around the sun. So it is showing the two type of motion. In rotation on axis form day and night. Its rotation on the axis forms day and night, while its revolution around the sun forms year. मतलब अपने एक्सिस के ऊपर जो स्पिन है उससे तो दिन और रात बनते हैं, और सन के चारों तरफ जो रिवॉल्वेशन है उसका रिजल्ट होता है ईयर. ओके, अर्थ जो है वो अपने इस एक्सिस के ऊपर स्पिन करती है, तो ये पूरा एक्सिस के ऊपर स्पिन नहीं करती बल्कि 23.5 डिग्री डिक्लाइन रोटेशन करती है. मतलब दैट इज अर्थ. अगर मैं इसके एक्सिस की कंसिडरेशन करूं, मान लीजिए ये एक्सिस है, तो ये अपनी एक्सिस के ऊपर यहां पर स्पिन नहीं करेगी बल्कि ये क्या करती है, 23.5 डिग्री
जो डिक्लाइन है इसके ऊपर ये रोटेशन स्पिन करती है. इट इज नॉट स्पिनिंग ऑन इट्स एक्सिस, इट इज 23.5 डिग्री डिक्लाइन और इंक्लाइंड रोटेशन ये करती है. और यही इंक्लाइंड रोटेशन जो है इट इज द रीजन ऑफ डिफरेंट सीजन्स, रीजन ऑफ डिफरेंट सीजन्स ऑन अर्थ एंड उत्तरायण एंड दक्षिणायन. यू नो दैट उत्तरायण दक्षिणायन दैट आर समर सोलस्टिस एंड विंटर सोलस्टिस. ओके, सो दैट आर डिफरेंट सीजन्स एंड दीज मूमेंट्स आर ड्यू टू दिस 23.5 डिग्री डिक्लाइंड रोटेशन. गॉट इट? अर्थ इज अ प्लेनेट ऑफ ए स्टार कॉल्ड सन. अर्थ इज कॉन्स्टेंटली इन मोशन, इट्स रोटेशन ऑन एक्सिस फॉर्म्स डे एंड नाइट. जैसे अभी अपन ने बात की थी, इसका जो अपने एक्सिस के ऊपर जो रोटेशन है वो डे और नाइट क्रिएट करता है. अर्थ रोटेट्स ऑन 23.5 डिग्री इंक्लाइंड ऑन इट्स एक्सिस, ऑन इट्स एक्सिस. दिस इंक्लाइंड रोटेशन रिजल्ट्स उत्तरायण समर सोलस्टिस एंड दक्षिणायन विंटर सोलस्टिस. ओके, इट इज ऑल्सो रिजल्ट्स डिफरेंट सीजन्स ऑन अर्थ. अर्थ रिवॉल्व अराउंड द सन इन वन ईयर. These qualities, that means these spinning around the sun on and spinning on its axis 23.5 degree declined rotation, all of these qualities make the earth special for life. Earth is a special distance from the sun also, that is 15.15 crore kilometer. This distance also play an important role. Because of this distance, the water remain on the earth in liquid state, in liquid state. And you know that in the class 9th we studied that the origination of life was takes place in the oceans in the liquid form. Suppose earth is too close to the sun or earth is too far from the sun, in both of the condition the water will either exist in the gas form or in the solid form. And in both of these, the possibility of the creation of life is not possible. The creation of life is not possible. Got it? That's why Earth is a unique planet where the possibilities of life is existing. Okay? Now, origin and evolution of one thing let me clear you. This is a very important paragraph for our exam purpose. First question, that is 23.5 degree inclined rotation which results Uttarayan, Dakshinayan and different seasons. And one question is that astronomical units. Okay, now the next important point is origin and evolution of earth. Earth ke origin kaise hua और अर्थ का इवोल्यूशन, मतलब आज जो अपन अर्थ देखते हैं वो किस तरीके से प्रोड्यूस हुई थी. सबसे पहले ओरिजिन ऑफ अर्थ की अपन बात करें. अर्थ जो है वो सोलर सिस्टम का एक मेंबर है, हमारा जो सोलर सिस्टम उसका एक मेंबर है. और ये माना जाता है कि ये सोलर सिस्टम के साथ ही ओरिजिनेट हुई थी. अगर ओरिजिनेशन ऑफ अर्थ की अपन बात करें तो देर आर वेरियस थ्योरीज, बहुत सारी थ्योरीज जो हैं जो इसके साथ जुड़ी हुई हैं. जैसे जो एक एक्सेप्टेबल थ्योरी जो पहले थी वो दैट इज ब्लास्टिंग, जिसके अकॉर्डिंग सन के अंदर ब्लास्ट हुआ था, उसका मटेरियल बाहर आया था और उसी मटेरियल के कूल डाउन होने से डिफरेंट जो प्लैनेट्स हैं वो ओरिजिनेट हुए थे. लेकिन उसके ऊपर थोड़ा सा ऑब्जेक्शंस आज के टाइम है. आज जो सबसे ज्यादा जो एक्सेप्टेबल थ्योरी है वो है नेबुला या टाइडल हाइपोथेसिस. नेबुला या टाइडल हाइपोथेसिस, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग सन के पास से एक बहुत बड़ा स्टार्स अप्रोक्सीमेटली सन जैसा ही उसके पास से गुजरा था मिलियन ईयर्स अगो. मिलियन ईयर्स अगो सन के पास से ये ओरिजिन ट्रेवल किया था एक स्टार. इसके कारण से जो स्टार है, जो सन है, उसका एक लार्ज मटेरियल ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स, इस स्टार के ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण से बाहर आ गया था, ब्लग आउट हो गया था, बाहर आ गया था.
जब ये स्टार, ये जो स्टार है ये अपने पाथ पर आगे मूव आउट कर गया, दैट वन, तो अब कंडीशन बचती है ये। इस कंडीशन में सन जो है, क्योंकि सन एक हाई स्पीड रोटेटिंग ऑब्जेक्ट है, इस कारण से यहाँ पर ये जो मटेरियल जो बाहर ब्लग आउट हुआ था, इस ब्लग आउट मटेरियल वापस सन के अंदर नहीं जा पाया। जैसे अपन इसको आप मान सकते हैं, जैसे एक कपड़ा होता है, कोई गीला कपड़ा है, उसको अपन हाई स्पीड से रोटेट कराते हैं तो उससे जो पानी है वो छिटक कर बाहर आ जाता है। बाहर आता है कि नहीं आता? जो अपनी वॉशिंग मशीन है वो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर वर्क करती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस। ओके, सो सिमिलरली सन की हाई स्पीड रोटेशन के कारण से ये मटेरियल वापस सन के अंदर सबमर्ज नहीं हो पाया और इससे ये डिटैच हो गया, सेपरेट आउट हो गया। सेपरेट आउट होकर इसने नेबुला, या जिसको अपन बोल सकते हैं सिगार, नॉर्मली वैसे जैसे किनारों से पतला और बीच में से मोटा, इस तरह की स्ट्रक्चर बनाई। सिंस इट इज अनसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर, सबसे ज्यादा सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होती है स्फेरिकल, लेकिन ये पूरी तरह से अनसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होने के कारण से इस नेबुला के अंदर ब्लास्टिंग हुई और ये डिफरेंट पार्ट्स में टूट गया। दीज डिफरेंट पार्ट्स वर प्रोसीड एंड मेक डिफरेंट प्लैनेट्स। ओके, नाउ द क्वेश्चंस दैट हाउ कैन वी प्रूव इट। इसका जो सबसे बड़ा प्रूव है वो है, आज जो हम सभी जितने भी सैटेलाइट्स हैं, सॉरी जितने भी प्लैनेट्स हैं, उनको जब सीक्वेंस में अरेंज करें, यानी कि दैट इज सन, उसके बाद वाले जितने भी प्लैनेट्स हैं उनको जब अपन सीक्वेंस के अंदर अरेंज करते हैं, तो इनको जोड़ने पर स्पिंडल, या जिसको अपन बोल सकते हैं नेबुला जैसी स्ट्रक्चर प्रोड्यूस होती है, जिसमें किनारे कॉर्नर्स थिन हैं और बीच में से मिड में से थिक है। तो ये तो तभी पॉसिबल है ना जब इस तरह से मटेरियल से सेपरेट हुआ हो। भाई सन से ही कैसे निकले ऐसे टुकड़े? अगर अपन नॉर्मल बात करें कि भाई इसमें ब्लास्टिंग हुई थी, तो ये इस तरीके के टुकड़े जो एक अरेंज होने पर ये एक तरीके की पर्टिकुलर शेप साइज बना रहे हैं, नेबुला बना रहे हैं, वैसा पॉसिबल नहीं है। ओके, तो करंट टाइम पर देखो, साफ बोल दूं यहाँ पर थ्योरीज हैं ये, और ये थ्योरीज टाइम टू टाइम चेंजेस होती रहती है, क्लियर। जैसे जैसे मॉडर्न हमारा नॉलेज बढ़ता जाता है, मॉडर्न साइंस में न्यू फैक्ट्स हमें पता चलते हैं, वैसे वैसे थ्योरीज के अंदर यहाँ पर चेंजेस आते रहते हैं। तो एट प्रेजेंट जो हमारे पास नॉलेज है सेलेस्टियल, सॉरी हमारे सोलर सिस्टम का, उसके अकॉर्डिंग नेबुला या जो टाइडल हाइपोथेसिस है, दिस इज मोस्ट एक्सेप्टेबल थ्योरी। ओके, जो सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी है, क्लियर। तो इस तरीके से अर्थ ओरिजिनेट हुई थी। ये इवेंट होता है अप्रोक्सीमेटली 4.5 बिलियन ईयर्स अगो एज पर आवर बुक, बट एज पर द इंटरनेशनल सम ऑथर्स द राइटर्स दैट इज 4.58 बिलियन ईयर्स ओल्ड एगो। अपने बुक के अकॉर्डिंग तो 4.5 है, और वैसे देखा जाए तो 4.58 बिलियन ईयर्स अगो, मतलब 4.58 अरब साल पहले, बिलियन ईयर्स अगो दिस इवेंट वाज टेक्स प्लेस। ओके, सो अगर अपन अर्थ की लाइफ की बात करें, अर्थ की एज की बात करें, तो वो कितनी है? 4.5 बिलियन ईयर्स। अर्थ जब सेपरेट हुई थी, दैट टाइम दैट वाज ए हॉट स्फीयर ऑफ गैसेस, वो कहती है कि हॉट स्फीयर थी गैसेस की। आफ्टर दैट इस टाइम पर अर्थ बहुत ज्यादा हॉट भी थी और रोटेशन स्पीड भी बहुत ज्यादा फास्ट थी। धीरे धीरे टाइम पासिंग के साथ ये स्लो डाउन होता गया इसका स्पिनिंग। एक आगे पढ़ेंगे अपन, मून ने इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इसकी स्पिनिंग को, स्पिन की स्पीड को कम करने में, वो आगे पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो ये धीरे धीरे इसकी स्पिनिंग स्लो डाउन होती गई, साथ में जो कूल जो सर्फेसेज हैं वो कूल होती गई। कूल होने से जो एलिमेंट्स उनके जुड़ने से हैवियर लाइटर एलिमेंट्स बने,
और उनके जुड़ने से बाद में हैवियर और लाइटर रॉक्स बने। जो हैवियर रॉक्स थी वो चली गई डेंसर यानी कि इनर साइड ऑफ अर्थ, जबकि जो लाइटर जो रॉक्स थी उन्होंने अर्थ के ऊपर की जो क्रस्ट है सरफेस है उसका फॉर्मेशन किया। और जो एलिमेंट्स लाइटर जो रॉक्स फॉर्म्स में नहीं जा पाए उन्होंने अर्थ के एटमॉस्फेयर का फॉर्मेशन किया था। गॉट इट? सो इन दिस वे अर्थ वाज ओरिजिनेटेड। गॉट इट? एंड इवोल्यूशन वो अभी भी चल रहा है लगातार, मोर मेटावर्स सॉरी जो मॉडिफिकेशंस हैं या जो अपन बोल सकते हैं अर्थ पर डिफरेंट काइंड ऑफ क्रिएशंस डिफरेंट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स क्रिएट लगातार होती जा रही हैं, ओल्ड स्ट्रक्चर्स डिस्ट्रक्शन उनका डिस्ट्रक्शंस हो रहा है। ओके तो इवोल्यूशन पे अपन थोड़ी बाद में बात करेंगे, पहले अपन इसके ओरिजिनेशन की थोड़ी बात कर लेते हैं। नाउ लेट मी रीड इट। द अर्थ इज अ मेंबर ऑफ सोलर सिस्टम सो इट इज एज्यूम दैट इट वुड ओरिजिनेट विद द सोलर सिस्टम। There are various theories about the origin of Earth. Tidal or nebula hypothesis is the most acceptable. ये सबसे ज़्यादा acceptable है। और यहाँ से question पूछा जाता है, what is the tidal or nebula hypothesis? According to this hypothesis, million years ago, a huge star came closer to the sun. Million years ago पहले एक billion होना चाहिए, वैसे तो million billion कोई फर्क नहीं है, यहाँ पे कोई countable नहीं है ये। एक बहुत बड़ा स्टार सन के पास से गुजरा था ड्यू टू इट्स अट्रैक्शन, जिसके अट्रैक्शन के कारण से लार्ज अमाउंट ऑफ मोल्टन मैटर लार्ज अमाउंट ऑफ मैटर दैट इज सन मैटर ब्लक्ड आउट खींचकर बाहर आ गया था। लेटर ऑन व्हेन द स्टार वेंट ऑन इट्स वे, जब वो स्टार अपने रास्ते पर आगे चला गया उसका ग्रेविटेशन फोर्स खत्म हो गया एंड द पार्ट ब्रोक अप इन टू प्लेनेट, तो उसके जो पार्ट हैं मतलब जो नेबुला के जो पार्ट हैं वो ब्रोक अप हो गए टुकड़ों में टूट गए। एंड अदर बॉडीज टुकड़ों में टूट गए और जो अदर बॉडीज हैं प्लेनेट और अदर बॉडीज उनका फॉर्मेशन उन्होंने कर दिया। व्हेन प्लेनेट आर अरेंज, अब ये यहाँ पर एविडेंस आता है इस चीज़ का, व्हेन प्लेनेट्स आर अरेंज इन द सिक्वेंस देन स्पिंडल लाइक स्ट्रक्चर इज फॉर्म, तो स्पिंडल जैसी स्ट्रक्चर जो अभी अपन ने बात की थी उसके जैसी बनती है। इट हैज थिन एंड एंड थिक मिडल पार्ट, जिसके किनारे थिन है और मिडल में वो थिक होता है। गॉट इट? द वेरियस एविडेंसेस रिवील दैट अर्थ वाज फॉर्म्ड 4.5 बिलियन ईयर्स अगो, बहुत सारे जो एविडेंसेज है वो ये बात बताते हैं कि जो अर्थ है वो 4.5 बिलियन ईयर्स अगो पहले बनी थी। Earth age is about one third age of the universe, that is 13.5 billion years. Earth की जो age है वो हमारे जो universe है उसकी age का one third माना जाता है। तो अगर अपन 4.5 माने इसको तो approximately 13.5, but as per that is our book, but actual जो international publishings के जो datas हैं वो बताते हैं 13.8 billion years. So 13.5 or 13.8, that is matter of our syllabus, because as per our book we have to write these data. Okay, initially earth was very hot and its rotation speed was also very fast. It took million of years to cool down. During this process kai lakh saal lage usko cool down hone mein. During this process is dauran the heavy elements went deeper and lighter elements formed earth surface. Heavy elements or heavy rocks bhi apan bol sakte hain, वो डीपर इनसाइड चली गई और जो लाइटर एलिमेंट्स है उन्होंने अर्थ का जो सरफेस है उसका फॉर्मेशन किया था। गॉट इट? द रिमेनिंग गैसेस एलिमेंट्स मेड एटमॉस्फेयर, बाकी जो गैसेस बच गई उन्होंने क्या किया हमारे अर्थ का एटमॉस्फेयर बनाया था। द अर्थ इज द लार्जेस्ट सॉलिड, वन थिंग लेट मी क्लियर यू, आई एम यूजिंग लार्जेस्ट अबाउट द सॉलिड प्लैनेट। वैसे तो लार्जेस्ट के अंदर अगर अपन सभी सोलर सिस्टम्स अपने जो सोलर सिस्टम है उसके सभी प्लैनेट्स में बात करें तो अर्थ लार्जेस्ट नहीं है, लेकिन अगर अपन सॉलिड प्लैनेट इन द टर्म्स ऑफ द डायमीटर, सॉलिड प्लैनेट्स में डायमीटर मास और डेंसिटी के बेसिस पे अपन कंपेयर करें तब अर्थ जो है वो लार्जेस्ट प्लैनेट कंसिडर होता है। साइज वाइज करें तो मन पर नहीं है, लेकिन इन पैरामीटर्स पे अपन बात करें तब अपन लार्जेस्ट सॉलिड प्लेनेट आते हैं। वर्ल्ड लैंड टेरा गया
एटसेट्रा आर द अदर नेम्स ऑफ द अर्थ. ये कुछ अलग अलग नेम्स है जो अलग अलग जगह पर अलग अलग बोला जाता है. जैसे वर्ल्ड भी बोलते हैं, लैंड भी बोलते हैं, टेरा गया ये बाहर के नाम है, और अपने बोले तो धरती भी बोलते हैं अपन, जमीन भी बोलते हैं. दैट इज द मैटर ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ कल्चर्स एंड देयर लैंग्वेजेस. ओके, नाउ सेकेंड पॉइंट, दैट इज ऑरिजिन ऑफ मून. हाउ द मून वॉज ऑरिजिनेटेड. द मून इज द ओनली नेचुरल सेटेलाइट ऑफ द अर्थ. मून अर्थ का एकमात्र नेचुरल सेटेलाइट है. इट वॉज फॉर्म्ड 4.5 बिलियन ईयर्स अगो ये बना था. मतलब जो अर्थ की इनिशियल स्टेजेस हैं डेवलपमेंट की, उसी के टाइम पर मून का भी ओरिजिनेशन होता है. आफ्टर सेपरेशन फ्रॉम द सन, द अर्थ वॉज लाइक ए ह्यूज बॉल ऑफ बॉइलिंग लिक्विड. अर्थ जो थी वो बिल्कुल गर्म बॉइलिंग लिक्विड के जैसी थी. द रीजन, इसका कारण क्या था इतनी बॉइलिंग होने का, और अभी भी बहुत ज्यादा गर्म थी, जितना कूल डाउन हो जाना चाहिए था उतना हुई नहीं थी, उसका रीजन था इज दैट द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द स्पेस वुड यूज टू कोलाइड विथ अर्थ. क्योंकि स्पेस से आने वाले जो ऑब्जेक्ट्स थे वो अर्थ से टकराते रहते थे, और यू नो दैट जो एक बड़ी हैवी ऑब्जेक्ट जब आके टकराती हैं तो वहां पर एक तरीके से एक्सप्लोजन जैसा बिहेवियर वहां पर क्रिएट होता है. रिजल्ट, टेम्परेचर लगातार हाई बना हुआ था. अबाउट 4.5 बिलियन, अब यहाँ पे लाइन आती है ओरिजिनेशन ऑफ मून की. 4.5 बिलियन ईयर्स अगो एन ऑब्जेक्ट ऑफ द साइज ऑफ द मार्स वाज कोलाइड विद अर्थ. 4.4 बिलियन ईयर्स अगो पहले एक ऑब्जेक्ट जिसकी साइज अप्रोक्सीमेटली मार्स की जितनी थी वो आकर अर्थ से टकराया था. इट रिजल्टेड द फॉर्मेशन ऑफ मून, जिसके कारण से मून का ओरिजिनेशन हुआ था. अब बात आती है फंक्शंस ऑफ मून. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. इट कैन आस्क दैट व्हाट इंपॉर्टेंट फंक्शंस परफॉर्म्ड बाय मून. मून ने 3 फंक्शंस परफॉर्म किए थे, करता है. 2 आज ओल्ड एंड 1 स्टिल इट इज डूइंग. फर्स्ट, अर्थ जब सेपरेट हुई थी तो उस टाइम पर अर्थ की रोटेशन स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट थी. इतनी ज्यादा फास्ट थी कि अर्थ पर जो भी सॉलिडिफाई होता, सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होता, वो बाहर निकल जाता, क्योंकि हाई स्पीड रोटेशन था. मून ने इसकी रोटेशन स्पीड को स्लो डाउन किया, क्योंकि देखो यहां पर ग्रेविटेशन सेंटर एक ही है. मून एक और ऑब्जेक्ट ग्रेविटेशनल सेंटर बनने के कारण से अर्थ की स्पिन को उसने कंट्रोल किया, जिसके कारण से जो मटेरियल जो सॉलिडिफाई हो रहे थे वो अब स्पेस में नहीं जाकर कहाँ रह रहे थे, अर्थ की सरफेस पर. तो अर्थ की ओरिजिनेशन, जो सरफेस ओरिजिनेशन है, उसमें मून ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था. गॉट इट. सेकंड, अर्थ का जो 23.5 डिग्री इंक्लाइंड रोटेशन है, दैट इज ऑल्सो ड्यू टू मून. मून का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो अर्थ को इस स्पेशल एक्सिस पर रोटेट करने के लिए अलाउ करता है, क्योंकि उसके कारण से ग्रेविटेशन सेंटर्स, अर्थ का सेटअप थोड़ा सा चेंज हो गया. स्पिनिंग एक्सिस जो स्टार्ट में ये थी वो चेंज होकर कितनी आ गई, 23.5 डिग्री इंक्लाइंड हो चुकी थी. गॉट इट. थर्ड, टाइड्स. ओशियंस के अंदर जो हाई टाइड और लो टाइड्स जो क्रिएट होते हैं, दैट आर ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ मून एंड सन. बट हियर वी आर जस्ट डिस्कसिंग अबाउट द मून, सो वी कैन से दैट दे आर ड्यू टू द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ मून. ओके, नाउ लेट मी रीड इट. इन द इनिशियल स्टेज ऑफ द अर्थ, इट स्लोड मतलब दैट मीन्स अर्थ, द रोटेशन ऑफ द अर्थ, इन द इनिशियल स्टेज ऑफ द अर्थ, मून स्लोड द रोटेशन ऑफ द अर्थ. अर्थ की स्टार्टिंग की कंडीशंस में मून ने इसकी रोटेशन स्पीड को स्लो कर दिया. इट रिजल्ट्स स्टॉपिंग ऑफ द कूल्ड मटेरियल, सॉलिड मटेरियल्स ऑन द अर्थ एंड लीड द फॉर्मेशन ऑफ द अर्थ सरफेस. जिसके कारण से अर्थ पर जो सॉलिड मटेरियल्स थे उन्होंने रुकना, और उसके रिजल्ट में अर्थ सरफेस का फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ था. Got it? Clear? Second, the gravitational force of the moon
helps the earth bend properly on its axis, that is help in the maintaining the unique tilt 23.5 degree rotation on its axis. जो अर्थ का जो 23.5 degree inclined या tilt rotation है, इसका reason कौन है? Gravitational force of moon. Third, जो function सभी भी perform कर रहा है, ये तो थोड़ा सा past में आ गए, ये अभी भी अपन देखते हैं. The gravitational forces of moon produce tides in the oceans. Oceans में tides का मतलब water level का up होना. जब सन और मून दोनों का ग्रेविटेशनल फोर्स आपस में कंबाइन हो जाता है तो वो ओशियंस के अंदर वाटर लेवल को अप करता है, जिसको अपन बोलते हैं हाई टाइड. ओके, और जब ये दोनों के फोर्स एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर देते हैं, तो वाटर लेवल डिक्रीज होता है, डाउन हो जाता है, जिसे बोला जाता है लो टाइड. तो जो हाई टाइड और लो टाइड सिचुएशंस हैं इन द ओशियंस, दैट आर ड्यू टू द moon. Got it? So that is a very very important question for our exam, that is what important functions performed by moon. Okay, clear? If the paper setter asks about the origin, then the only one line that is required, that is about 4.4 billion years ago when earth was a hot boiled liquid conditions, then a Mars like object was striked or collide with the earth, it results a huge material of earth comes out which forms moon. That is enough, but for that you have to explain it. Now after that, let we start the structure of earth. Structure of earth, that is a very bigger topic, it is a large topic, we will discuss in next class about it, but before that I'm just considering some basics of that. From ancient time, man has been curious about the structure of earth. प्राचीन समय से हम अर्थ की स्ट्रक्चर के बारे में जानना चाहते हैं. इनिशियली हमें इसके बारे में पता नहीं था, तो अपन अर्थ को फ्लैट मानते थे. ये बोला जाता था कि वो एक किसी सांप के ऊपर टिकी हुई है, स्नेक के ऊपर, यू नो दैट इंडियन मेथोडोलॉजी, या जो रोमन जिसमें एक एटलस की बात आती है कि एटलस नाम की एक देवता है, उन्होंने अपने कंधे के ऊपर अर्थ को ले रखा है, और भी बहुत सारे डिफरेंट रिलीजन्स के अंदर डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर आते हैं. तो स्टार्ट से ही हमारे अंदर काफ़ी ज़्यादा क्यूरियोसिटी थी कि हम अर्थ की स्ट्रक्चर को कंसिडर कर सकें. इनिशियली द स्टडी ऑफ द लावा ऑफ द वोल्केनोस, वी बिकम अवेयर अबाउट द टेक्सचर ऑफ अर्थ. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दिस इज ए important question which can ask that initially या अर्थ की इंटरनल टेक्सचर स्ट्रक्चर को स्टडी करने के लिए किससे स्टडी किया जाता है, दैट इज लावा और वल्केनोज, उनकी स्टडी करते हुए अर्थ का जो इंटरनल टेक्सचर है उसकी पता किया जाता है. दिस इज वन नंबर क्वेश्चन विच कैन आस्क. ओके, indirect methods like the study of the seismic waves, earthquake waves gave more information about inside structure of the earth. Okay, now the distance from the surface to the center of the earth is about 3900 kilometer. It is divided into many layers. Okay, like the onion peels, जैसे onion peels होती हैं, मतलब प्याज के छिलके होते हैं, अलग अलग layers, अलग अलग छिलके होते हैं, उसी तरह से earth जो है वो अलग अलग layers की बनी होती है. It is roughly believed that earth is made up by the three layers. ये माना जाता है कि earth किससे मिलकर बनी हुई है, three layers, which one? Crust, mantle and core. जिनको क्या बोलते हैं अपन, क्रस्ट बोला जाता है. सबसे बाहर वाली कहलाएगी क्रस्ट, सेकंड कहलाएगी मेंटल, और थर्ड वन कहलाती है कोर. द थिकनेस ऑफ द दीज लेयर्स आर डिफरेंट एट डिटरमिनेटेड बाय केमिकल कंपोजिशन एंड द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज. जो इन तीनों लेयर्स की जो थिकनेस है, मोटाई, वो अलग अलग होती है, और उनको मेजरमेंट किया जाता है बाय द केमिकल कंपोजिशन एंड द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज. जो उन तीनों लेयर्स की जो केमिकल
और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हैं उनसे इसको कंपेयर किया जाता है। पूरी डिटेल में बात करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, बट इनिशियली वी कैन अंडरस्टैंड अबाउट दैट दिस इज अर्थ, आउटर सरफेस दैट इज क्रस्ट, मिडिल वन इज मेंटल, इनर वन इज कोर विच इज डिवाइडेड इंटू आउटर कोर एंड इनर कोर। गॉट इट? अबाउट ऑल ऑफ दीज वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट क्लास। ओके, होप यू लाइक इट एंड एंजॉयड इट। एंड वन मोर थिंग, प्लीज गिव अटेंशन अबाउट योर क्लासेस, बी केयरफुल, बी सीरियस। इट इज टाइम, देयर इज नाउ यू हैव टाइम फॉर योर स्टडीज। एट दिस टाइम व्हेन यू हैव टू बिकम मोर सीरियस, वेरियस स्टूडेंट्स आर बिकम केयरलेस, दे आर नॉट वॉचिंग द वीडियोज, दे आर नॉट कंसिडरिंग द वीडियोज, दे आर नॉट डूइंग द वर्क। इट इज नॉट एक्सेप्टेबल बिकॉज यू आर इन क्लास 10 विच इज अ बोर्ड एग्जाम, एंड फ्रॉम टूडे यू हैव फ्यू मंथ्स, यू हैव ओनली फ्यू मंथ्स। सो प्लीज बी सीरियस अबाउट योर स्टडीज एंड ऑल्सो इन्फॉर्म योर फ्रेंड्स दैट द क्लासेज आर गोइंग प्रॉपरली, द मैटर द टॉपिक्स आर कंटिन्यूसली रनिंग, एंड इफ दे आर मिसिंग देन इट विल बी वेरी वेरी डेंजरस, वेरी वेरी हार्मफुल, नॉट फिजिकली बट अबाउट द एजुकेशन, इट इज वेरी वेरी डेंजरस फॉर देयर एजुकेशन अबाउट द 10th बोर्ड एग्जाम। सो आई एम अगेन रिक्वेस्टिंग, मेक श्योर अबाउट द वर्क, मेक श्योर अबाउट योर स्टडीज, बी सीरियस। ओके, थैंक यू।